दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्या एक गर्भवती महिला को केला खाना चाहिए। अगर हाँ केला खाना चाहिए तो इसके क्या क्या फ़ायदे हैं वो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों केला एक गर्भवती महिला के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होता है। केले में पर्याप्त मात्रा में पोषक तत्व पाए जाते हैं जिसके सेवन से शरीर में पूरी तरह से स्वस्थ रहता है। इतना ही नहीं, केला हर उम्र के लोगों के लिए फ़ायदेमंद होता है जिसके सेवन से शरीर के तमाम बीमारियों को दूर करके रखता है। एक महिला को प्रेगनेंसी के दौरान विशेष ख्याल रखा जाता है। ऐसे में अगर कोई गर्भवती महिला प्रेगनेंसी के दौरान केले का सेवन करता है तो यह उसकी और गर्भ में पल रहे नन्हा सा मेहमान दोनों के लिए फ़ायदेमंद होते हैं। केले में विटामिन ए, विटामिन B6 के अलावा आयरन, कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। दोस्तों प्रेगनेंसी में केला खाने के क्या क्या फ़ायदे हैं अब वो मैं आपको बताऊंगा। पहला है, एक गर्भवती महिला को केला खाने से गर्भ में पल रहे नन्हा सा शिशु का विकास सही तरीके से होता है। शिशु के विकास में केला अहम रोल निभाता है। दूसरा है, केले में पर्याप्त मात्रा में मैग्नीशियम की वजह से आसानी से पचने में सहायक होता है। केला खाने से महिलाओं को अपच जैसी समस्या नहीं होती है। तीसरा है, गर्भवती महिला को केला खाने से कोलेस्ट्रॉल का लेवल कम रहता है जिससे दिल संबंधी बीमारी होने के चांस कम हो जाते हैं। साथ ही केला शरीर में ब्लड शुगर को भी कंट्रोल करने में सहायक होते हैं जिससे डायबिटीज का खतरा नहीं होता है। चौथा है, केले के सेवन से हीमोग्लोबिन भी बढ़ता है जो गर्भवती महिला और उसके गर्भ में पल रहे प्यारा शिशु के लिए फ़ायदेमंद होते हैं। दोस्तों ये थे कुछ फ़ायदे केले खाने का गर्भवती महिलाओं के लिए। दोस्तों अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना ना भूलें। साथ ही कमेंट करके बताएं कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा।